यहाँ पर आ जाते हैं जी हम अपने किचन में, और किचन में आके जी सबसे पहले चूल्हा साफ़ किया, उसके बाद शेल्फ़ को अच्छी तरह से साफ़ किया। हमेशा ही जो किचन में खाना बनाने से पहले चाहे सफाई की भी हो, लेकिन उससे पहले फिर एक बार जो है इसको अच्छी तरह से साफ़ किया जाता है। उसके बाद आ जाते हैं जी बर्तन धोने की बारी। और आज क्या बनेगा जी नाज के किचन में, हम आपको बताते हैं अभी थोड़ी देर में। और जब तक आप हमारे पांडे धोते हुए देखे हैं, ये पांडे तो जान ही नहीं छोड़ते, जितना मर्ज़ी भी आप काम कर ले, लेकिन ये बर्तन है कसम से ये ऐसे ही पड़े रहते हैं। तो यहाँ पर इस कढ़ाई के अंदर मैंने बनाने हैं जी आज पंजे, मुर्गी के पंजे। किस किस को मुर्गी के पंजे पसंद है आप लोगों ने मुझे लाजमी बताना है। यहाँ पर कढ़ाई को मैंने अच्छी तरह से धो के इसके अंदर पानी डालकर मैंने इसको रख दिया जी गैस पे, चूल्हे पे रख दिया, और साथ में मैंने धोने शुरू कर दिए जी बर्तन। मैंने कहा जब तक पानी गर्म होगा जब तक यहाँ पर मेरे बर्तन धुल जाएंगे। और मैं हमेशा जो है रात में बर्तन धो के सोती हूँ, हमारे घर का ये असूल है। जितना मर्जी जो मर्जी हो जाए, थके हारे हों, जैसा भी हो, आपको बर्तन धो के ही सोना है। अभी रात के बज रहे थे 2, मैं जा रही हूँ लगातार 2-3 दिन से सिटी, मुझे बहुत ज़रूरी काम है, लेट हो जाती हूँ। फिर जी मैं आके थोड़ी रेस्ट की, खाना खाया, खाना खाने के बाद मैं फिर आ गई किचन में बर्तन धोने के बाद आ जाती है जी पंजों को धोने की बारी। ये मैंने 3 दिन से ला के रखे हैं, मुझे बहुत पसंद है, हमारी फैमिली में बहुत पसंद किए जाते। बहुत सारे लोग अब कहेंगे जी हमें पसंद नहीं है। यहाँ पर पंजे भी मेरी तरह मोटे ताज़े थे, और मोटे ताज़े पंजों का अपना ही मज़ा है, आप यकीन करें। फिर पानी का अच्छी तरह से बॉयल आया, उसके अंदर मैंने डाले, बस आपने इसको डिप करना। डिप करने के बाद बहुत आसान तरीका है जी पंजों को बनाने का। डिप करें, बाहर निकालें और इनको अच्छी तरह से छील लें। और यहाँ पर जी मैंने अच्छी तरह से इनको छील के, इनको धो के, इनके नाखून काट के, तो इसको लगा दिया जी प्रेशर लगाने के लिए मैंने इसको रख दिया जी चूल्हे के ऊपर। इसके अंदर हम डालेंगे प्याज और टमाटर। कोई इतना ज़्यादा मसाला नहीं जाता, क्योंकि ये शोरबे वाली चीज़ें जो होती है ना, इनमें मसाला बहुत कम डलता है। तो मैंने यहाँ पर थोड़ा सा प्याज डाला था, 1 टमाटर डाला था। अब डाल देंगे जी हम पंजों के अंदर। ये पंजों की रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर की जाए। लहसुन और अदरक का पेस्ट मैंने अच्छा खासा डाला, क्योंकि उसके साथ जो है ना बहुत मज़ेदार बनता है। 1 मग मैंने पानी का डाला, नमक डाला, हल्दी डाली, डड़ा मिर्च डाली, साथ में ज़ीरा डाला, साथ में सूखा धनिया डाला। डालकर हम पूरे 10 मिनट का वेट इसको लगवाएंगे। तो यहाँ पर वेट लग गया है। फिर बारी आ जाती है जी धनियों को साफ़ करने की, क्योंकि साथ साथ ही काम हो जाए तो अच्छा होता है। मैं किचन में काम करते करते साथ साथ ही किचन को क्लीन करती रहती हूँ। और जब मैं किसी के ब्लॉग देखती हूँ अपनी बहुत सारी सिस्टरों के, मुझे बहुत अच्छा लगता है। इतनी सफाई सुथराई जो होती है करती हैं, इतनी मेहनत करती हैं। ख़ास तौर पर जो आउट ऑफ कंट्री रहती हैं, पाकिस्तान से बाहर हैं, वो इतने काम करती हैं, वो जॉब भी करती हैं, वो घर के काम भी करती हैं, मज़े मज़े के खाने भी बनाती हैं, अपने बच्चों को भी संभालती हैं। यहाँ पर 10 मिनट का हो गया था टाइम, और जी प्रेशर का ढक्कन खोला जा रहा है। माशाल्लाह तबारक अल्लाह, अल्लाह ताला सबके खानों में, रिज़्क़ में बरकत दे। और यहाँ पर अब इनको भुनाई की बारी आ जाती है। और आपको यहाँ पर एक आप लोगों के साथ टिप शेयर करूँगी कि हमेशा अगर आप बीफ बना रहे हैं, मटन बना रहे हैं, गोश्त का कोई भी सालन बना रहे हैं, उसके अंदर आप लोग डाला करें घी। अगर हम ऑयल डालते हैं अजीब सी स्मेल आती है, बिल्कुल खाने को मन नहीं करता। यहाँ पर पंजों के अंदर भी मैं डालूँगी घी, ताकि मेरे पंजे जो हैं वो मज़ेदार से बन सके। और आपको मेरे हाथों पर मेहंदी लगी नज़र आ रही है, ये लगाई है जी मेरी बेटी ने। वो बहुत प्यारी मेहंदी लगाती है, उसे मेहंदी लगाने का बहुत शौक है। और माशाल्लाह ब्राइडल मेहंदी, ओए होए, अगर आप लगी देखें आप तो बस पागल ही हो जाए कि कोई इतनी खूबसूरत मेहंदी भी लगा सकता है। तो जी यहाँ पर मैं डाल रही हूँ घी डालकर हम इसकी अच्छी तरह से भुनाई करेंगे। अभी इसके अंदर पानी था, धनिया भी मैंने काट लिया था। तो जी बस मैंने कहा जी सालन बन जाएगा, ताकि सुबह में खाना खाने में आसानी रहे। आपको पता है रात में सालन ना बना हो तो सुबह में नाश्ते में बहुत मसला होता है। और अंडे डेली नहीं खाए जाते। हमारे घरों में ऐसा होता है कि सालन हो तो रोटी खाने का मज़ा आता है, और इतना ज़्यादा भी सालन नहीं खाया जाता। और सालन अगर जो बनता है वो डेली ताज़े का ताज़ा सालन बनता है, फ्रिज में रखा हुआ सालन बिल्कुल भी नहीं 2-2 3-3 दिन का खाया जाता। तो खैर यहाँ पर पंजों की अच्छी तरह से हो रही थी भुनाई करके मैं इसके अंदर डाल दूँगी जी 1 मग और पानी का, ताकि इसका थोड़ा सा शोरबा बन सके। और आप यकीन करें कितना कोई मज़ेदार इसका शोरबा बना है। ऐसा लग रहा था कि जैसे कोई पायों का शोरबा बना हो था, बहुत मज़ेदार सा। तो बस मेरी तो फिर बस हो गई थी, कमर में इतनी ज़्यादा पेन थी। लेकिन आपको पता अब घर के काम भी तो करने हैं ना। तकरीबन 1.5 कप के लग मैंने इसमें
पानी डाला है ताकि जो पक जाए और इसका शोरबा जो है बहुत मज़ेदार सा बन जाए। तो ले जी यहाँ पर फिर सालन हो गया था तैयार। मैंने इसके अंदर डाली थी थोड़ी सी कसूरी मेथी, वो आपको नज़र आ रही होगी, वो शूट नहीं हुई। उसके बाद बारी आ जाती है जी, मैंने जो धनिया और सब्ज़ मिर्चें काट के रखी थी ना, वो मैंने इसके अंदर डालनी थी। और बस फिर अल्लाह का नाम लेके सालन को ढक देना था। और फिर खूब सोच रही थी खाना बनाने के बाद मैं खूब आराम करूँगी। बस यहाँ पर माशाल्लाह तबारकल्लाह धनिया डाल दिया गया है। और आपको अभी टाइम भी दिखाएंगे कि रात का कितना टाइम हो रहा है। और यकीन करें सालन की कोई खुशबू आ रही थी। अच्छा, किस किस को पसंद है आपने लाजमी मुझे बताना है, और अपनी दुआ में मुझे भी याद रखना है। और अल्लाह ताला आप सबको भी सलामत रखे, सेहत वाली लंबी ज़िंदगी दे। बहुत सारी दुआएं आप सबके लिए इस तरह इसको, ताकि इसके ऊपर कोई चीज़ ऐसे वैसे ना आए। तो माशाल्लाह तबारकल्लाह ये है मेरा बहुत खूबसूरत सा छोटा सा किचन गांव में, और मैं इसको बहुत प्यार से बहुत साफ़ सुथरा रखती हूँ। और आपसे फिर मिलेंगे जी। चेक करें रात के 2 बज रहे हैं। अगली वीडियो में अपनी दुआ में याद रखें।